नमस्कार दोस्तों, मेरे वीडियो में एक बार फिर स्वागत है आपका। आज इलाहाबाद में उत्तर रेलवे प्रदर्शनी लगा हुआ है, मैं आपको दिखाऊंगा। आइए मैं आपको अगला दृश्य दिखाता हूँ। देखिए यहाँ का कुछ नज़ारा इस तरह आपको दिखाई देगा। दोस्तों यहाँ पे आप देखिए बड़े बड़े महात्माओं के तस्वीरें दिखाई आपको देगी। अलग लग रहे हैं। आइए मित्रों, हम आपको दिखाते हैं और छोटा सा दृश्य। ये पुराने पौराणिक मंदिर
दोस्तों आज का वीडियो मेरा आपको कैसा लगा, मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और हाँ बेल आइकन की घंटे को दबाना ना भूलिए।